Good morning, everyone. Myself is Patel Sarda from SRKP English Medium School, Sukesh. Today I am going to teach in Hindi, fifth standard. तो हम कहाँ तक आए हैं? नन्हा मुन्हा राही काव्य में मातृभाषा में अनुवाद यहाँ तक हम आए थे. ओके, अगले लेक्चर. अब हम क्वेश्चन नंबर फोर, मातृभाषा में अनुवाद कीजिए. धरती पर पापी जन्म नहीं लेंगे, धरती पर पापी जन्म नहीं लेंगे, उसका गुजराती में अनुवाद क्या होगा? कि धरती पर पापी जन्म लेते नहीं. ओके, धरती पर पापी जन्म लेते नहीं. यहां देखिए, इस तरह. ओके, धरती पर पापी जन्म नहीं लेंगे. धरती એટલે પૃથ્વી. धरती धरती લક્ષો તો પણ ચાલશે. ઓકે, धरती અથવા પૃથ્વી, પૃથ્વી પર ઉપર પાપી જન્મ લેશે નહીં. નેક્સ્ટ, બચ્ચે આગે દેખે, બચ્ચે રાસ્તે પર બિના ડરે ચાલ પાએંગે. બચ્ચે એટલે બાળકો, બાળકો નિડર બનીને રસ્તા પર ચાલશે. યહાં દેખે, બાળકો રસ્તા ઉપર નિડર એટલે કે ડર્યા વગર ચાલી શકશે. ઓકે, નેક્સ્ટ આગે દેખે, મેં દેશ કા સિપાહી હું. મેં એટલે હું દેશ કા એટલે દેશનો, સિપાહી હું એટલે સૈનિક છું, હું દેશનો સૈનિક છું. ઓકે, નેક્સ્ટ, દુનિયા મેં કહીં ભી બમ નહીં ગિરેગા. દુનિયામાં ક્યાંય પણ બમ પડશે નહીં. આગે, હમારે દેશ કા નામ ભારત હૈ. આપણા દેશનું નામ ભારત છે. ઓકે, યહાં દેખે, યહાં દેખે, નન્હા રાહી બિના ડરે રસ્તે પર. પહેલે યહાં માતૃભાષા મેં અનુવાદ કીજે એટલે કે આપણે ગુજરાતી ભાષા, આપણી ભાષા કઈ? ગુજરાતી. ગુજરાતી ભાષામાં આપણે અનુવાદ કરવાનું છે. ધરતી પર પાપી જન્મ નહીં લેંગે, પૃથ્વી પર પાપી જન્મ લેશે નહીં. બચ્ચે રાસ્તે પર બિના ડરે ચાલ પાએંગે, બાળકો રસ્તા ઉપર ડર્યા વિના, ડર વગર એટલે કે નિડર બનીને ચાલી શકશે. મેં દેશ કા સિપાહી હું, હું દેશનો સૈનિક છું. દુનિયા મેં કહીં ભી બમ નહીં ગિરેગા, દુનિયામાં કોઈ પણ ખૂણામાં બમ પડશે નહીં. અમારે દેશ કા નામ ભારત હૈ, આપણા દેશનું નામ ભારત છે. આ રીતે તમારે શું કરવાનું? ગુજરાતીમાં અનુવાદ કરવાનું. अब आगे देखिए, हमें क्या करना है? निम्न, क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित भावार्थ से संबंधित पंक्तियां कविता में से ढूंढकर लिखिए. यहाँ भावार्थ दिया है, पंक्ति क्या, काव्य का क्या दिया है? भावार्थ એટલે કે સમજાવીને એનો ભાવાર્થ લખ્યો છે. તો આપણે શું કરવાનું? તે કાવ્ય પંક્તિ
કાવ્યમાંથી આપણે શોધીને રાઈટ કરવાનું છે. ખ્યાલ આવ્યો તમને? ઓકે. નન્હા રાહી બિના ડરે રાસ્તે પર ચલેગા, તો પંક્તિ શું આવશે? કોણ સી પંક્તિ આવેગી? દેખીએ. તો અપની કિતાબ મેં દેખીએ, નન્હા મુન્હા મુન્ના રાહી, તો ઇસમે યહાં પેજ નંબર 14 ઓપન કીજીએ ઓર દેખીએ. તો યહાં નન્હા રાહી બિના ડરે રાસ્તે પર ચલેગા, તો કોણ સી પંક્તિ આવેગી? રસ્તે પે ચલુંગા ના ડર ડરથી. કોણ સી પંક્તિ આવેગી? રસ્તે પે ચલુંગા ના ડર ડરથી. તો આન્સર આપકો યહાં રાઈટ કરના હોગા. યે ભાવાર્થ દિયા હૈ, હમે પંક્તિ રાઈટ કરની હૈ. ઓકે. નેક્સ્ટ, નન્હા રાહી મંજિલ પાયે બિના દમ નહીં લેગા. નન્હા રાહી મંજિલ પાયે બિના દમ નહીં લેગા, તો ઉસકી પંક્તિ કોણ સી આવેગી? મંજિલ સે પહેલે ના લુંગા કહીં દમ. કોણ સી પંક્તિ આવેગી? મંજિલ સે પહેલે ના લુંગા કહીં દમ. યે પંક્તિ આપકો યહાં રાઈટ કરની હોગી. ઓકે. નેક્સ્ટ, નન્હા રાહી સબકા પ્યારા બનેગા. નન્હા રાહી સબકા પ્યારા બનેગા, તો કોણ સી પંક્તિ આવેગી યહાં? કે દુનિયા કી આંખો કા તારા બનુંગા. કોણ સી પંક્તિ? દુનિયા કી આંખો કા તારા બનુંગા. ઓકે. નેક્સ્ટ, હમારા દેશ શાંતિ પ્રિય હે, તો ઉસકી પંક્તિ કોણ સી આવેગી? હમારા દેશ શાંતિ પ્રિય નગરી હે. યાની કે 15 પેજ પર દેખીએ, શાંતિ કી નગરી હે મેરા એ વતન. કોણ સી પંક્તિ આવેગી? શાંતિ કી નગરી હે મેરા એ વતન. યે પંક્તિ આપકો યહાં રાઈટ કરની હોગી. ઓકે. સમજ મે આયા? અબ આગે દેખીએ ક્વેશ્ચન નંબર 6. ઉચિત શબ્દ ચુનકર વાક્ય પૂર્ણ કીજીએ. યહાં દેખે લડકે ખેલ, યહાં બોક્સ મે દિયા હૈ, કૌંસ મે ક્યા દિયા હૈ? રહા હૈ, રહે હૈ. તો યહાં લડકે, લડકે એક હો તો લડકા આયેગા. એક સે જ્યાદા યાનિ કિ બહુવચન હૈ લડકે. લડકા કા બહુવચન ક્યા હોગા? લડકે. તો યહાં લડકે યે બહુવચન હૈ, ઇસીલિયે યહાં રહે હે આયેગા. કોણ સા આન્સર બ્લેન્ક મે ક્યા આયેગા? રહે હે. તો વાક્ય ક્યા બનેગા? લડકે ખેલ રહે હે. યે સેકન્ડ નંબર કા. ઓકે. નેક્સ્ટ દેખીએ, યહાં બ્લેન્ક્સ દી ગયે. ક્રિકેટ ખેલતા હું, તો યહાં હમ ક્રિકેટ ખેલતા હે યા મેં ક્રિકેટ ખેલતા હું, કોણ સા આયેગા? તો મે ફર્સ્ટ, મે ક્રિકેટ ખેલતા હું. ઓકે. આગે દેખીએ 3 નંબર કા. આપ કહાં જા રહે હે? યહાં યે અનુસ્વાર વાલા હે ઓર યે સિમ્પલ હે. ઓકે. તો કોણ સા આયેગા? યહાં પહેલા હે આયેગા. આપ કહાં જા રહે હે. ઓકે. અબ આગે દેખીએ 4 નંબર કા. યહાં બ્લેન્ક દી ગયે હે. કિતાબો મે સે આપકી કિતાબ કોણ સી હે? તો ક્યા આયેગા? ઇન કિતાબો મે. યે આયેગા? નો. ક્યા આયેગા? ઇન. ઇન કિતાબો મે સે આપકી કિતાબ કોણ સી હે? અબ લાસ્ટ દેખીએ, હમ પઢતા હે યા પઢતે હે કોણ સા આયેગા બ્લેન્ક મે? યહાં હમ, હમ યાની કે અમે, એક સે જ્યાદા લડકે હે. ઓકે. લડકે હે યા લડકિયા હે? તો હમ પઢતે હે. કોણ સા આયેગા? પ.
पढ़ते हैं ओके तो इस तरह आपको ब्लैंक्स राइट करनी होगी अब यहां ये देखिए इस तरह ये हमने पंक्ति देखी नन्हा राही बिना डरे रास्ते पर चलेगा रास्ते पे चलूंगा ना डर डर के ये पंक्ति आएगी नन्हा राही मंजिल पाए बिना दम नहीं लेगा मंजिल से पहले न लूंगा कहीं दम ओके नन्हा राही सबका प्यारा बनेगा दुनिया की आंखों का तारा बनूंगा ये पंक्ति आएगी हमारा देश शांति प्रिय शांति की नगरी है मेरा ये वतन ओके यहाँ देखिए लड़के खेल रहे हैं मैं क्रिकेट खेलता हूँ आप कहाँ जा रहे हैं यहाँ डॉट वाला यानी कि अनुस्वर वाला इन किताबों में से आपकी किताब कौन सी है हम पढ़ते हैं इस तरह आपको राइट करना होगा ब्लैंक्स में और उसमें से दिए हुए शब्द ढूंढकर अब आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 7 कविता के आधार पर देश या सिपाही के बारे में 5-7 वाक्य लिखिए हमें क्या करना है देश या सिपाही के बारे में 5-7 वाक्य राइट करने हैं यहाँ देखिए देश हमारा देश अब हमारा देश का नाम क्या है भारत भारत हमारा देश है पुराने जमाने में यहाँ भरत नाम के एक वीर और प्रतापी राजा हुए थे ओके हमारे देश में पुराने जमाने यानी कि पहला ना जमाना भरत नाम नो एक वीर प्रतापी राजा रहतो हतो उन्हीं के नाम से हमारा देश भारत कहलाया उन्हीं भरत नाम से ही हमारा देश का नाम क्या पड़ा भारत पड़ा यानी कि भारत कहलाया भारत का दूसरा नाम क्या है हिंदुस्तान भारत का दूसरा नाम हिंदुस्तान है हमारा देश की हमारा हमारे देश की राजधानी कौन सी है दिल्ली ओके दिल्ली भारत की राजधानी है हिंदी हमारी राष्ट्रीय भाषा है ओके हमारी राष्ट्रीय भाषा कौन सी है हिंदी ओके हमारा देश विशाल है यहाँ 70 विविध प्रतिशत विविध जाति और धर्म के लोग रहते हैं वे आपस में मिलजुल कर रहते हैं ओके हमारा देश कैसा है कृषि प्रधान यानी कि खेती प्रधान भारत कृषि प्रधान देश है यहाँ 70% लोग खेती करते हैं यह देवभूमि है हमारा देश भारत मुझे प्राणों से भी अधिक प्यारा इस तरह आपको अपने देश के बारे में राइट करना है ओके अब सिपाही सिपाही यानी कि सैनिक सिपाही बड़ा निडर और साहसी होता है कैसा होता है निडर और साहसी देश की आजादी और देशवासियों की रक्षा करना ही उसके जीवन का लक्ष्य है उसका जीवन का लक्ष्य क्या है देशवासियों की रक्षा करना और उसके जीवन देशवासियों की रक्षा करना और देश की आजादी ओके देश के लिए शहीद हो जाने में वह कभी नहीं झिझकता अब जो आतंकवादी हमारे देश में आते हैं ना घुस जाते हैं ना घुसपैठ करते हैं ना तो हमारी रक्षा कौन करता है ये सिपाही सैनिक हम इधर शांति से रहते हैं और वहां हमारी रक्षा कौन करता है सिपाही सैनिक ओके देश के लिए शहीद हो जाने में वह कभी नहीं झिझकता देश की आजादी और देशवासियों की जो सुरक्षा के लिए वह मर मिटते हैं ओके वह कभी किसी पर जुल्म नहीं करता क्या नहीं करता जुल्म नहीं करता सिपाही अपना कर्तव्य समझता तो इस तरह आपको सैनिक के बारे में रीड करके राइट करना है ओके अब क्वेश्चन नंबर 8 इस गीत में बच्चे ने सिपाही बनकर देश की सेवा करने की भावना व्यक्त की है सोचो क्या देश की सेवा केवल सिपाही बनकर ही की जा सकती है
बताओ लिखो देश की सेवा कैसे करते हैं। तो यहां देखिए किसान बनकर हमें किस तरह मेहनत किस तरह सेवा करते हैं, कड़ी मेहनत द्वारा बहुत अनाज पैदा करके किसान बनकर। नेक्स्ट शिक्षक बनकर बच्चों को उत्तम शिक्षा देकर संस्कार देकर बच्चों में जीवन कौशल्य व जीवन मूल्य स्थापित करके और ऊंचे आदर्शों का आचरण करके। ओके नेक्स्ट खिलाड़ी खेल दिली रखकर धोखेबाजी छोड़कर सही अर्थ में अपना कौशल दिखाकर इस तरह खिलाड़ी बनकर सेवा करते हैं। आगे देखिए कलाकार आजीवन कला की साधना करके केवल अर्थ को एकमात्र लक्ष्य न बनाकर अर्थ यानी कि पैसा पैसा कमाना ही उसका लक्ष्य ऐसा न समझकर ओके कि हमारा देश की सेवा हम कर सकते हैं। सकारात्मक दृष्टिकोण रखकर मूल्यों को उजागर करके ओके। अब आगे देखिए मैं यानी कि आप कैसे किस तरह देश की सेवा कर सकते हो, अच्छी पढ़ाई का अपना कर्तव्य पूर्ण करके अच्छे गुणों का स्वीकार करके गुण ऊंचे आदर्श रखकर और उनका आचरण करके छोटी छोटी बातों का भी महत्व समझकर। हम भी टीचर हो या पापा या मम्मी हो, हम भी उसके साथ कैसा व्यवहार करते हैं, अच्छा व्यवहार करते हैं ओके तो ये गुण कहलाता है। तो इस तरह आप भी मैं यानी कि हम मैं तुम ओके इस तरह देश की सेवा कर अच्छी पढ़ाई करके डॉक्टर बनते हैं और अपने आदर्श मूल्यों को अच्छी तरह समझकर हम वो बड़े लोगों की सेवा करते हैं, मम्मी पापा जो कहते हैं वो हम करते हैं तो ये भी अपना जीवन मूल्य कहलाता है ओके। तो इस तरह आप अपने देश में अच्छे नागरिक बन सकते हैं ओके। अब आगे देखिए लेसन नंबर 4 सोच अपनी अपनी। सोच अपनी अपनी में यहाँ देखिए ये पिक्चर पहले दिया है ओके। ये पिक्चर में क्या दिखाई देता है, ये पहाड़ है, यहाँ मंदिर है, घर है, ये रास्ता है, ये चरवाहा चरवाहा है, ये गाय चरा रहा है, ये लकड़ी लेकर जा रहा है रास्ते पर और पीछे कौन है, कुत्ता, ये लड़की तितली पकड़ रहे है, क्या कर रहे है, तितली के साथ खेल रही है। ये पिक्चर देखिए पूरा, यहाँ दूसरे बच्चे भी तितली से खेल रहे हैं। तो यहाँ हमें क्या करना है कि ये पिक्चर के अनुसार जो क्वेश्चन दिए है ये हमको राइट करने हैं ओके। यहाँ देखिए ये पिक्चर दिया है ना, वो आप ध्यान से उसे देखिए और जो क्वेश्चन दिए है ये हमको क्या करना है, पिक्चर के अनुसार क्वेश्चन आंसर देना है। सूरज निकलने पर पक्षी क्या कर रहे हैं, सूरज निकलने पर पक्षी क्या कर रहे हैं, देखिए चित्र में ये चित्र देखिए आप। क्या कर रहे हैं पक्षी, क्या कर रहे हैं, यह जो है चित्र
ये प्रकृति की गोद में बसे गांव का दृश्य है। यहाँ देखिए ये दृश्य प्रकृति की गोद में यानी कि जो गांव है उसका दृश्य दिया है। उसमें क्या है, सुबह का समय है। कौन सा समय, सूरज। ये सूरज है, ये पक्षी दाने चुगने के लिए वो अपने सूरज निकलने पर पक्षी दाने चुगने के लिए निकल पड़े हैं। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूरज निकलने पर पक्षी क्या कर रहे हैं। सूरज निकलने पर पक्षी दाना चुगने के लिए निकल पड़े हैं। नेक्स्ट, चरवाहा क्या कर रहा है। चरवाहा क्या कर रहा है, गायें लेकर चराने जा रहा है। चित्र में देखिए, ये चरवाहा, यहां देखिए चरवाहा क्या कर रहा है, गायें चराने के लिए वो गाय लेकर जा रहा है। आंसर क्या आएगा, चरवाहा अपने साथ गाय चराने के लिए जा रहा है, गाय लेकर जा रहा है। नेक्स्ट, नारियल के कितने पेड़ है, नारियल के कितने पेड़ है। तो यहां देखिए पिक्चर में कितने पेड़ दिखाई देते हैं, यहां दो। तो आंसर क्या आएगा, नारियल के दो पेड़ है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, चित्र में घर कितने हैं। तो यहां देखिए एक दो तीन चार पांच, कितने घर हैं, पांच। चित्र में पांच घर है। आंसर क्या आएगा, चित्र में पांच घर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चे बगीचे में क्या कर रहे हैं। तो यहां देखिए पिक्चर में देखिए, बच्चे बगीचे में तितलियों के पीछे दौड़ रहे हैं। कितने, किसके पीछे दौड़ रहे हैं, तितलियां, ये तितली। ओके, यहां देखिए बच्चे बगीचे में तितलियों के पीछे दौड़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चरवाहे के हाथ में क्या है। यहाँ देखिए चरवाहे के हाथ में क्या है, लकड़ी। आंसर क्या आएगा, चरवाहे के हाथ में लकड़ी है। ओके, नेक्स्ट, अब आगे देखिए, हो गया ना क्वेश्चन आंसर, प्रश्नों के उत्तर। वंस अगेन रीड करेंगे, सूरज निकलने पर पक्षी क्या कर रहे हैं। सूरज निकलने पर पक्षी दाना चुगने के लिए जा रहे, निकल पड़े हैं। सूरज निकलने पर पक्षी दाना चुगने के लिए निकल पड़े हैं। यहाँ दाना रह गया है गलती से। ओके, आपको यहाँ राइट करना होगा। नेक्स्ट, चरवाहा क्या कर रहा है। चरवाहा अपनी गायें लेकर चराने जा रहा है। नेक्स्ट, नारियल के कितने पेड़ हैं। नारियल के दो पेड़ है। चित्र में कितने घर हैं। चित्र में पांच घर हैं। बच्चे बगीचे में क्या कर रहे हैं। बच्चे बगीचे में तितलियों के पीछे दौड़ रहे हैं। चरवाहे के हाथ में क्या है। चरवाहे के हाथ में लकड़ी है। अब आगे देखिए, सोचकर बताइए, चरवाहे क्या सोचते होंगे। चरवाहे क्या सोचते होंगे, चरवाहे इस प्रकार सोचते होंगे, गाये चराने कहाँ जाएंगे, नदी की ओर या जंगल की ओर। नदी की ओर, यहाँ देखिए और एक ही मात्रा है, इसलिए इसका मीनिंग क्या होगा, तरफ, आ बाजू। अपने बोलिए ना, आ तरफ, पहली तरफ। तो एक मात्रा अ से कनो, एक मात्रा का मीनिंग क्या होगा, और तरफ। और दो मात्रा होती है, और में अ से कनो दो मात्रा होती है, तो उसका मीनिंग क्या होता है, अने। तो ये और यानी तरफ, जंगल की ओर या नदी की ओर। ओके, गायों को ज्यादा घास कहाँ मिलेगी, ये सोचते होंगे। दोपहर को रोटी कहाँ खाएंगे,
સંપો કબ લોટેંગે યે સભી વાક્ય ચરવાહા સત્ય હોંગે ઓકે નેક્સ્ટ સૂરજ નીકળને પર ક્યા ક્યા હોતા હે સૂરજ નીકળને પર ચિડિયા ચહચહાતી હે તમે જોશો કે સવારે સવાર થાય એટલે શું કરે ચકલીઓ ચીચી કરવા મળી જાય ને પક્ષીઓ ચિડિયા ચહચહાતી હે સૂરજ નીકળને પર પક્ષી દાણા ચુગને નીકળ પડતે હે ક્યા કરતે હે પક્ષી દાણા ચુગને કે લિયે ખાને કે લિયે નીકળ પડતે હે ચરવાહે ગાયે ચરાને નીકળ પડતે હે કિસાન અપને ખેત મે કામ કરને લગ જાતે હે હમ ભી જાતે હે ના હમારે મમ્મી પાપા તો ઇસ તરહ ખેત મે કામ કરને લગ જાતે હે ચરવાહે ક્યા કરતે હે ગાયે ચરાને કે લિયે નીકળ પડતે હે સભી ફૂલ ખિલ જાતે હે પૂરા સંસાર ચેતના સે ભર જાતા હે ઓકે अब आगे देखिए तुम बगीचे में होते तो क्या करते मैं बगीचे में होता तो क्या करता रंग बिरंगे फूलों को भी भर कर देखता जी भर कर देखता फूलों की सुंदरता देखता फूले पर झूलता रंग बिरंगी तितलियां देखकर प्रसन्न होता नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन कुत्ता क्या सोच रहा होगा कुत्ता किस प्रकार सोच रहा होगा कि यह आदमी कहाँ जा रहा होगा मैं इसके साथ जाऊं या नहीं मुझे इसके साथ जाने से खाना मिलेगा मैं इस आदमी की हमेशा रखवाली करूंगा ओके तो इस तरह कुत्ता सोचता होगा तो यहां तक ही हम देखेंगे और हम अगले लेक्चर में देखेंगे आगे ओके थैंक यू